दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ एप्पल का iMac। आप देख सकते हैं अभी हम इसमें हार्ड ड्राइव SSD वगैरह अपग्रेड करने वाले हैं, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ iMac में। तो किस तरह से हम हार्ड ड्राइव इसमें अपग्रेड करते हैं आप देख सकते हैं। एप्पल का है 27 इंच का। इसमें फैसिलिटी आपको बता देता हूँ क्या क्या फैसिलिटी है। इसमें DP पोर्ट है, मिनी HDMI पोर्ट है और USB पोर्ट है, 3 पॉइंट ऑडियो है और LAN पोर्ट है। और ये अपना लोगो है एप्पल का। तो इसको हम स्क्रीन को खोल के इसमें अंदर हार्डवेयर चेंज करने वाले हैं। तो हमारी वीडियो बने रहिए, आपको सारी चीज़ें एक एक करके दिखाने वाला हूँ। और फिर इसके बाद हम अपग्रेड के बाद हम न्यू OS इसमें अपग्रेड करने वाले हैं। तो सारी चीज़ें बताऊँगा, तो वीडियो से जुड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत। ये हमारे टूल्स है जो हम इसको ओपन करने के लिए यूज करेंगे। तो अभी आपको सारी चीज़ें एक एक करके दिखाने वाला हूँ, तो बने दीजिए हमारी वीडियो में। जो हार्डवेयर हम चेंज करने वाले ये आपके सामने है। ये हमारा बूटेबल एप्पल का ये हमारा कन्वर्टर है। इसमें क्या क्या कन्वर्टर में क्या क्या 3.0 USB पोर्ट है, HDMI पोर्ट है, C टाइप में है, VGA पोर्ट है, LAN पोर्ट है। तो इसके अलावा इसमें हम अपना ये कनेक्टिविटी जोड़ के हम काम करने वाले हैं। तो हमारी वीडियो को देखिए पूरा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पेपर है हमारे पास, फिर इसको गम को हटाने के लिए यूज कर रहे हैं। जब आपके पास ये पेपर है तो इसको मजबूत वाला पेपर होना चाहिए, जिससे आपका स्क्रीन को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। पूरा कांच का इस तरह से आप इसको धीरे से काम को ईजी कर सकते हैं। ये अंदर जा चुका है और धीरे धीरे कांच को धीरे से आप इसको निकालेंगे। अभी हमारा ये कांच पूरी तरह से क्रॉप हो चुका है। अभी हम इसको बाहर निकालेंगे स्क्रीन को। तो मैं स्क्रीन को निकालता हूँ। तो मैं चारों कोने से आराम से ऊपर निकाल के फिर आपको दिखाता हूँ। मोबाइल वाला मेरे पास कोई इसको पकड़ने वाली नहीं है। चलिए दोस्तों, हमने स्क्रीन को निकाल लिया। आप देख सकते हैं हमने स्क्रीन को हटा दिया है। अब इसमें दोनों ये केबल है, इनको भी हमने हटा दिया। ये भी इसमें हार्ड ड्राइव लगा हुआ है एप्पल का, तो इसका हेल्थ ख़त्म हो गया है, इसलिए हम नया हार्ड ड्राइव इसमें इंस्टॉलेशन करने वाले। तो सारी चीज़ें हमारी रेडी है, आगे करके आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हैं मैंने केबल निकाल ली। इसको स्क्रीन को इधर अपने नीचे इसको रख दें। ये पूरा स्क्रीन है एप्पल का 27 इंच का ये स्क्रीन है। और ये इसका अंदर का पूरा कंपाउंड है, मदरबोर्ड। इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं आपसे। अभी हम इसको हार्ड ड्राइव को निकालने वाले हैं। तो
ओके करके आपको सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। इसमें क्या ये पावर प्ले सरफेस है इसका, इसके अलावा ये साउंड है दोनों तरफ, लेफ्ट और राइट। ये कूलिंग फैन है प्रोसेसर को सप्लाई देने के लिए। इसमें एक सिंगल चिप्स है। तो सारी चीज़ें आके करके दिखाता हूँ। इस वक्त हमें ज़्यादा टूल्स की आवश्यकता पड़ रही है, इसलिए हम टूल्स बॉक्स और लेके आए। इसमें काफ़ी सारे टूल्स हैं उसको हम यूज़ करने वाले, क्योंकि उसमें कुछ पार्ट्स ऐसे हैं एप्पल के जो थोड़ा मुश्किल है, इसलिए अलग अलग टूल्स का यूज़ किया जाएगा। तो ओके करके दिखाता हूँ आपको। उसके बाद हम एक बार सक्सेस हो तो 1 TB या 2 TB SSD लेने वाले हैं। पहले हम OS डाल के चेक करने वाले क्या है क्या है इसके लिए। इसको एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव हम 1 TB 2 TB यूज़ करने वाले हैं। 2 TB हार्ड ड्राइव वाला देख सकते हैं स्क्रीन पे एप्पल का ओरिजिनल हार्ड ड्राइव, एप्पल का अभी आप देख सकते हैं ओरिजिनल हार्ड ड्राइव। काफ़ी आसान है। अगर आप घरेलू उपचार करेंगे इस पर तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये इंजीनियर का काम है। ऐसे इसके बाद इसको एप्रोप्रिएट प्रूफ टाइट करें। चलिए आप वॉइस इंस्टॉलेशन या अपना स्क्रीन इसमें करते हैं। बारीकी से आप कर सकते हैं, घर में कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं। सिंगल आप इसको भी इस तरह से इसको भी यूज कर सकते हैं। पड़ेगा। उसके बाद आपको कपड़े से थोड़ा साफ कर देना अभी हम इसमें OS इंस्टॉलेशन करने वाले हैं, जो हमारा एप्पल का बूटेबल है। ये हमने इसमें OS सॉफ्टवेयर एप्पल का OS हमने इसमें इंस्टॉल किया हुआ है। अभी हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं, तो सारी चीज़ें आपके करके दिखाता हूँ। तो अब हमें लगेंगे कीबोर्ड माउस जो मैं लेके आता हूँ। चलिए दोस्तों, हम लेके आ गए कीबोर्ड। अब हम इसको आपको प्रॉपर, ये हमारा माउस आ चुका है। अब हम आपको प्रॉपर हार्ड ड्राइव या इंस्टॉलेशन के बारे में आपको चर्चा करना चाहिए। अब हम इसमें OS के बारे में चर्चा करेंगे। OS जो हम इसमें डालने वाले हैं उसके बारे में आपको चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट हो जाइए। चलिए हम उसको पॉज कर देंगे।
पावर सप्लाई होगा। अभी हम USB कीबोर्ड माउस इसमें कनेक्ट करने वाले हैं। तो ये हमारा माउस, ये हमारा कीबोर्ड, ये हो गया कनेक्ट। अब हम इसमें अपना बूटेबल लगाने वाले, ये हमारा बूटेबल है, तो ये हम इसमें अटैच करने वाले, ये हमारा बूटेबल। तो सारा चीज़ हमने, अभी हम इसको ऑन करते हैं, ऑन करते हैं। चलिए हम इसको बूट करते हैं। चलिए मैं अल्ट से इसको प्रेस करूंगा और अपना OS का ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ स्क्रीन पे। पीछे लीजिए तो इसमें कौन कौन से OS हैं मेरे बूटेबल में, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। इसमें हाई सीरा है, मेजुला है, मॉनिटरा है, कैटरीना है, बिक्सू है। तो इसमें टोटल 6 OS है मेरे बूटेबल में। तो एक करके आपको सारी चीज़ बताता हूँ। अभी हम इसमें बिक्सू डालने वाले हैं, तो चलिए हम बिक्सू डाल देते हैं। इस तरह से आप इसमें इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों, हमारा अभी हम इसमें OS इंस्टॉलेशन करने वाले हैं। तो चलिए पहले हम हमारा हार्ड ड्राइव में पहले वाले में डेटा है तो उसको हम डिलीट कर देते हैं। उसके बाद इसमें हम न्यू इसमें चेंज करने वाला है। तो हमारा 256 GB का SSD है। ये हमारा 256 GB का SSD है, उसको डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पर हम अपना नाम दे देते हैं, मेकबॉयस। चलो इसको हमने नाम दे दिया और इसको डिलीट कर देते हैं। डिलीट होने के बाद इसमें ये हमारा डिलीट होगा। चलिए हम इसको अभी न्यू इंस्टॉलेशन करने वाले हैं। इंस्टॉलर मेक OS कंटिन्यू। चलिए अब हम इसको कंटिन्यू करेंगे। कैटरीना OS हमारा अभी एग्री ये हमारा स्टार्ट हो चुका है। तो हमारा OS इंस्टॉलेशन सेटअप स्टार्ट हो चुका है। 4 मिनट में खत्म होने वाला है। तो सेटअप रेडी है पूरा। ये हमारा बूटेबल है जो इससे कनेक्टिविटी है, इसीलिए OS इसमें इंस्टॉल हो रहा है। तो ये ब्लिंक कर रहा है, आप देख रहे हैं ब्लिंक हो रहा है। हमारा OS इंस्टॉलेशन होने वाला है। चलिए हमारा सेकंड स्टेप, ये OS इंस्टॉलेशन होने के बाद हम इसमें 16 GB की PC4 रैम इसमें इंस्टॉल करने वाले हार्ड ड्राइव। तो आप देख सकते हैं हमारे पास रैम भी आ चुकी है, न्यू रैम है। दोनों 16 32 GB हम इसमें रैम करने वाले हैं। तो सारी चीज़ें अवेलेबल है हमारे पास। और स्क्रीन पर अपना OS प्रोग्रेस स्टार्ट है। 10 मिनट हो रहा है हमारा OS इंस्टॉलेशन होने में, पूरा OS इंस्टॉलेशन हो जाएगा। मिनट और बाकी है। Promising the prominent angle.
1 2 3 और इधर 1 2 3 1 2 3। चलिए पासवर्ड हमने दे दिया है हमारा भी। देख सकते हैं आप। और इसको कंप्लीट में आता हूँ 5 मिनट बाद। चलिए दोस्तों, हमारा iMac हो गया इंस्टॉलेशन और हार्डवेयर रेडी। तो चलिए हम अपना बूटेबल जो लगी हुई निकाल लेते हैं। ये हमारे सारे OS की फाइल है, बूटेबल की। बिक्सू है, कैटलिना है, सीरा है, और हमारे पास बूटेबल बनाई हुई है।